हेलो। हेलो। हाँ जी नमस्ते सर, मेरी आपसे बात हुई थी सर। हैं? मैं विवेक टेक्नो स्कूल से बात कर रही हूँ सर। मेरी कल आपसे बात हुई थी। क्या हो गया? विवेक टेक्नो स्कूल है ना सर, रायसर बीकानेर में। आज क्या हो गया मेरे माँ? हाँ जी सर, तो आपने ये बोला था आप आ जाओगे, तो आप आए नहीं सर आज। को काम हो गए? हाँ जी सर, एडमिशन के लिए मैंने आपको बताया था ना सर। कट करना है। सर वो स्कूल से पहले आपने बोला था मैं स्कूल देख कर जाऊंगा, तो आप आज आने वाले थे, आप आए नहीं सर। अब क्या गुसर फुसर करो, मन तो ठाई को पड़े निकटा खाई के हो। सर मैं ये बोल रही हूँ सर, आप से मेरी कल बात हुई थी बच्चे का एडमिशन करवाने के लिए। स्कूल में पढ़ाते हैं ना सर को, बच्चों को। कल क्या करियो? कल मेरी आपसे बात हुई थी सर। मैं